वहीं पे सजाए मौत देकर उनको एक मेन जगह पे, अब वल्लाहु आलम वो कोई चौक होता है या कोई खंबा है क्या है, ऐसी जगह पे उनको निशान इबरत बनाकर वहाँ पर फिर भी डटे रहेंगे, वो कहेंगे कि हमने नहीं खोलना। उनको लगेगा कि ये पूरा मुल्क अपाहज हो जाएगा, पूरा मुल्क जो है वो ब्लॉक हो जाएगा अगर हम बैंक नहीं खोलते, तो हुकूमत मजबूर होगी। लेकिन सब देखेंगे कि जिस मकसद के लिए, जिस कानून के लिए, जिस उसूल के लिए, जिस जरूरत के लिए आदम अलैहिस्सलाम को जमीन पर भेजा गया था, उसकी तकमील का वक्त आ चुका है। हम सब देखेंगे कि अल्लाह की जमीन पर अल्लाह का नकारा बजेगा, अल्लाह की जमीन पर अल्लाह का कानून होगा। मैं और आप देखेंगे, मैं और आप देखेंगे कि जो जुल्म का बाजार गर्म है, जो शिर्क का बाजार गर्म है, जो तखलीक आदम से लेकर आज तक अल्लाह की जमीन पर जुल्म और सितम, अल्लाह की जमीन पर अल्लाह की नाफरमानियां हो रही हैं, उनके कला कमा का वक्त आ चुका है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو طریقہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے سسٹم کو چیلنج کروایا تھا۔ اللہ کا کعبہ تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے تعمیر فرمایا تھا، لیکن دین ابراہیمی اس قدر مسخ ہو چکا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے کہ اللہ کے کعبے کے اندر ہی بت رکھ دیے۔ اور جیسے وہ انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ ہسٹری ریپیٹس اٹ سیلف، یہ بار بار ہوتا رہا ہے پہلے بھی کہ اللہ کا دین مسخ ہوتا تھا، اسی کے اندر چینجز کر کر کے لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے لگ جاتے تھے۔ یہی کام بنی اسرائیل نے کیا، یہی کام ہر دور میں ہوتا رہا ہے۔ اسی وجہ سے آپ کو گمراہ ترین لوگوں میں بھی اللہ کا کانسیپٹ، ایک خدا کا کانسیپٹ نظر آئے گا۔ ہندوؤں کے اندر بھی بھگوان کا اور ایک رب کا کانسیپٹ موجود ہے، یہ باقی دیوی دیتیاں دیوتا وغیرہ انہوں نے اس کے اندر ایڈ کر لیا۔ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، شرک اکبر میں مبتلا ہو گئے۔ سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ شرک۔ یعنی اللہ کو یہ لوگ مانتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرانے لگ جاتے ہیں۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کو کیوں مانتے ہیں؟ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی دین، اللہ کا نبی، اللہ کا رسول، اللہ کی طرف سے اصلاح کرنے والا کوئی نہ کوئی آتا رہا ہے، اس کے اندر پھر انہوں نے چینجز کر لیے ہیں۔ یہی روایت ہمیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ملتی ہے کہ پہلے لوگوں میں شرک ایسے آیا کہ ان میں سے جب کوئی نیک یا کوئی اس طرح کے بزرگ وغیرہ وہ جب گزر جاتے تھے، فوت ہو جاتے تھے، تو ان کی یاد میں لوگ وہاں بیٹھتے تھے۔ پھر آہستہ آہستہ شیطان نے انہیں نشانیاں لگانا سکھا دیں، پھر تصویریں ان کی بنانا سکھا دیں، پھر مورتیاں بنانا سکھا دیں، پھر نسلیں گزرتی گئیں تو لوگوں نے انہی مورتیوں کو نعوذ باللہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانا شروع کر دیا۔ نوٹ کریں کہ یہ شرک آیا کیسے پچھلی امتوں میں۔ خیر، تو یہ اللہ کا دین جو ہے نا، بار بار اس کے اندر خرافات ایڈ ہوتی رہتی ہیں، اور اکثر یہ جو خرافات ہیں یہ وہی لوگ ایڈ کر رہے ہوتے ہیں جو دین کو جاننے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ اللہ کے نیک بندوں کی یاد میں کون لوگ بیٹھتے ہیں؟ جو اللہ کے نیک بندوں کی صحبت میں تھے وہی بیٹھتے رہے، پھر ان کی نسلیں یا ان کی صحبت میں بیٹھنے والے لوگ، اس طرح آہستہ آہستہ دین انہی لوگوں کے ہاتھوں مسخ ہو گیا جو دین کو جاننے کا دعویٰ کرتے تھے۔ یہی بات اللہ تعالیٰ نے کلام مجید میں بھی فرمائی ہے، مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا، کہ جو لوگ تورات کو جاننے کا دعویٰ کرتے ہیں وہ تو بالکل اس کو نہیں جان رہے ہوتے ہیں، ان میں سے اکثر وہ تو ایسے ہی ہیں جیسے گدھے کے اوپر بوجھ لادا ہوا ہو اور وہ کہے کہ مجھے کتابیں آتی ہیں، کتابیں یاد ہیں۔ جیسے گدھے کے اوپر اگر آپ کتابیں لاد دیں تو وہ سمجھے کہ میں عالم ہو گیا ہوں۔ تو یہی معاملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ساتھ بھی ہو رہا ہے کہ حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ ہر صدی کے نکڑ پہ اللہ تعالیٰ ایک ایسے شخص کو بھیج دے گا جو لوگوں کے لیے دین کی تجدید کر دے گا، ایک مجدد آئے گا۔ وہ مجدد کون ہوگا؟
अल उलमा उम्मती का अंबियाओ बनी इसराइल, कि जैसे बनी इसराइल में बार बार नबी आते थे लोगों की इसलाह के लिए, यहाँ पे वो मुजद्दीन वो उलमा होंगे कि जो लोगों के लिए दीन की इसलाह कर देंगे, अल्लाह ताला की तरफ से वो चीज़ें जो दीन के अंदर ऐड हो जाती हैं, बिदात आ जाती हैं, खुराफात आ जाती हैं, तब्दीली आ जाती है, अल्लाह का असल दीन मसख होने लग जाता है, उसकी इसलाह करने लग जाएंगे। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया से पर्दा फरमाए हुए 1500 साल होने को है। अब बहुत सारे इसलाह करने वाले आए, बहुत सारे अल्लाह ताला की तरफ से मुजद्दीन आते रहे, लेकिन ये जो आखिरी सदी है, इस उम्मत की उम्र 1500 साल होनी है, हदीस शरीफ में आ गया, हदीस शरीफ का मफहूम है। तो अब ये तो आखिरी सदी है, तो आखिरी सदी में दीन के अंदर जो खुराफात हैं वो इंतहाई बढ़ चुकी हैं, और उसके अंदर वो वाला मामला हो चुका है कि जैसे बनी इसराइल के अंदर ऐसे लोग आ गए थे जो दीन को जानने का दावा करते थे, लेकिन लोगों के लिए दीन की आयात को बेचते थे, अपने फ़ायदे के लिए लोगों की नीड के मुताबिक फतवे जारी कर देते थे। वला तश्तरू भी आयात ही सामान कलीला, अल्लाह ताला ने बता दिया कि तुम लोग अल्लाह की आयतें बेच रहे होते हो दुनिया के फ़ायदा लेके। और यहाँ पे भी उम्मत मुस्लिमा में भी ऐसे लोग आ गए हैं जिसके बारे में हम बार बार बात करते रहे हैं, जिन्होंने सूद को जायज़ करने के फतवे करा दे दिए, जिन्होंने बता दिया है कि अच्छा कर्ज़ा जो है वो अगर आप बढ़ा के वापस लें, कर्ज़ किसी को दें बढ़ा के वापस लें तो वो सूद होगा, लेकिन अगर आपने किस्तों के ऊपर वो वापस लेना है कर्ज़, तो फिर उसकी उन्होंने गुंजाइश निकाल दी है। ऐसी खुराफात दीन के अंदर शामिल कर दी हैं, यहाँ तक के जो सबसे ज़्यादा शिर्क के बाद जो बड़े बड़े गुनाह हैं उनमें आता है। सबसे बड़ा गुनाह अल्लाह के नज़दीक शिर्क है, उसके बाद अमले कौम लूत है, फिर सूद जो है ये टॉप के लेवल के गुनाहों में आता है कि हर बे मिन अल्लाह व रसूल, कि अगर तुम सूद और सूद खाने से बाज़ नहीं आते, सूद के लेन देन से बाज़ नहीं आते, और अल्लाह तो अल्लाह और उसके रसूल से जंग के लिए तैयार हो जाओ। ये जो बड़े बड़े गुनाह हैं, जैसे एक ख़ास तबके ने शिर्क को दीन बना दिया है कि कब्र वाले के लिए दुआ करनी थी कि अल्लाह ताला इसकी मगफिरत कर दे, इन्होंने कब्र वाले से दुआ करना शुरू कर दी। अल्लाह तक के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों को पक्का करने से और वहाँ पे मुजावर बिठाने से मना फरमाया है, तो इन लोगों ने कब्रों को ही पक्का करके वहीं पे पीर और वहीं पे गद्दी नशीन बिठा बिठा के उसको दीन का नाम दे दिया है और मंसूब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करते हैं। इसी तरह ये तबका भी हो गया है जो ये वाला काम तो नहीं करता कब्रों को पक्का करने वाला, लेकिन वो उसने ये काम करना शुरू कर दिया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद और उसकी इकसाम को जैसे मना किया था, उसको जायज़ करने के लिए हुज्जतें इन्होंने निकाल ली हैं, ठीक है, और उसको इन्होंने इस्लामिक बैंकिंग का नाम दे दिया है, असहाबुस्सब्त वाला मामला कर दिया है, जैसे अल्लाह ताला ने कुरान में बयान फरमाया है कि असहाबुस्सब्त ये थे कि वो उनको मना था कि मछली आपने नहीं पकड़नी हफ्ते वाले दिन अल्लाह ताला ज़्यादा मछली भेज देता था, तो वो नालियाँ खोद लेते थे और इतवार को जाकर पकड़ते थे। अल्लाह ताला के साथ हुज्जत करने लग गए, ये बनी इसराइल में से थे ये लोग, तो अल्लाह ताला ने उन्हें जलीलो ख्वार बंदर बना दिया। अब हमारे यहाँ वो लोग आ चुके हैं कि जिन्होंने सूद को जायज़ करार देने के लिए फतवे जारी कर दिए हैं कि वैसे तो अगर आपने मैंने आपसे कोई चीज़ ख़रीदी, ठीक है, तो अगर मैं आपको यकमुश्त कीमत अदा कर दूं तो वही कीमत होगी, लेकिन बाद में अगर आपको मैं कीमत दूं तो वो ज़्यादा कीमत होगी। इसको जायज़ करार देने के लिए उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म की तावीलें और हीले और बहाने ढूंढ लिए। तो हमारा ये जो सिलसिला चल रहा है जिसके अंदर हम डिस्कस करते हैं कि जब इस्लामी सदारती निज़ाम पाकिस्तान में कायम होगा, जो कि होने को है, अब आपको पता है कि उसके लिए कोशिश भी हो रही है, जद्दोजहद भी हो रही है, और पाकिस्तान के इदारे भी उसके लिए सीरियस हो चुके हैं, तो उसमें जो प्रेसिडेंट होगा उसकी काबीना होगी, वो अपने मामलात को जब सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले वो क्या करेंगे, शिर्क को सॉफ्टली, प्रेसिडेंट शिर्क को सॉफ्टली ऐलान करेगा कि ख़त्म करें शिर्क और इसकी इकसाम को, फिर उसके बाद वो अपनी काबीना चुनेगा, फिर उसके बाद वो शिर्क को बाय फोर्स ख़त्म करेगा, और उसके बाद वो बाकी अपने मामलात करेगा। तो जैसे शिर्क को ख़त्म करना एक बहुत अहम काम होगा, वहीं पे सूद को ख़त्म करना एक बहुत अहम काम होगा।
तो सूद को ख़त्म करने के लिए जो प्रेसिडेंट होगा वो ऐलान करेगा कि ये जो बैंकिंग जितने भी बैंक्स हैं ये सूद और सूद की तमाम इकसाम को ख़त्म कर दें। और आई होप आई एक्सपेक्ट के ये जो इस्लामिक बैंकिंग के नाम पर एक फ्रॉड हो रहा है इसको भी मुकम्मल तौर पर ख़त्म किया जाएगा। लेन देन सिर्फ 1+1=2 के बुनियाद पर होगा, इस हाथ दे उस हाथ ले। अगर किसी ने डिलेड पेमेंट करनी है तो वो उतनी ही करेगा जितनी यकमुश्त पेमेंट होगी, तो वो बढ़ा के अगर पेमेंट डिलेड पेमेंट को बढ़ा के अगर लिया जाएगा तो उसको भी सूद में शामिल किया जाएगा, लिहाजा उस पर भी पाबंदी होगी। तो और जैसे कि हम डिस्कस कर चुके हैं ये गवर्नमेंट कैसे क्रिएट होगी, इमाम महदी मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम को प्रेसिडेंट बनाया जाएगा इंशाल्लाह अज़ीज़। तो उनको अल्लाह ने ख्वाब में दिखाया है, बिल्कुल क्लियर दिखाया है कि अनाउंस किया जाता है कि सूद और उसकी तमाम इकसाम ख़त्म। अब कोई बैंकिंग में, किसी लेन देन में, किसी इदारे में, किसी कौमी बचत के इदारे में, किसी इंश्योरेंस में, कहीं पे कोई सूद नहीं चलेगा। तो जब ये सूद ख़त्म होने का ऐलान होगा ना, तो फिर ये जो बैंक्स हैं इनके तो बिज़नेस ठप होता है, इनको तो लगता है कि ये सारा कारोबार जो लोगों को लूटने का इन्होंने एक ज़रिया बनाया हुआ है वो बंद हो जाएगा। तो ये समझेंगे कि ये भी जैसे बाकी गवर्नमेंट्स है वैसे ये भी गवर्नमेंट है, उसको हल्का लेंगे, वो हल्का लेकर फिर वो हड़ताल का ऐलान कर देंगे। तो जो अल्लाह ताला की तरफ से अपॉइंट होता है वो जैसे हदीस शरीफ में भी आता है जो इमाम महदी और उनके साथी होंगे उनको, उसका मफहूम ये बनता है कि वो किसी से डरने वाले नहीं होंगे, किसी से वो नहीं डरेंगे। तो ना उनको कोई चीज़ लालच दे सकेगी, किसी के लालच में आएंगे, ना वो किसी चीज़ का खौफ उन्हें डरा सकेगा। यही मामला इमाम महदी का ज़ाहिर है, वो तो लीडर होंगे उन सब के। तो जब वो बैंक्स हड़ताल का ऐलान करेंगे तो इमाम महदी यानी प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान वो उन्हें मोहलत देंगे कि आप ये बैंक्स खोल लें। वो उस मोहलत के बाद भी बैंक्स नहीं खोलेंगे तो जो बैंक्स के ओनर्स हैं, सीईओज़ की नहीं बात कर रहा, डायरेक्टर्स की नहीं बात कर रहा, जो इन्वेस्टर्स हैं या ओनर्स हैं उनको बुलाया जाएगा एक मीटिंग के अंदर, और फिर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान उनको वहाँ पे वार्निंग देंगे कि मैं तुम्हें इतना वक्त, कुछ घंटे या अभी का वक्त या कुछ इस तरह से वो अनाउंस करेंगे कि ये बैंक्स खोल दो, ऐलान कर दो, करना या नहीं करना। तो आखिरी फ़ैसला उनसे, आखिरी बात उनकी सुनेंगे। तो वो जो होंगे ना वो फिर भी डटे रहेंगे, वो कहेंगे कि हमने नहीं खोलना। उनको लगेगा कि ये पूरा मुल्क अपाहज हो जाएगा, पूरा मुल्क जो है वो ब्लॉक हो जाएगा अगर हम बैंक नहीं खोलते, तो हुकूमत मजबूर होगी। लेकिन जब वो आखिरी वार्निंग गुजर जाएगी तो फिर प्रेसिडेंट क्या करेंगे कि उनको वहीं पे सजाए मौत देकर उनको एक मेन जगह पे, अब वल्लाहु आलम वो कोई चौक होता है या कोई खंबा है क्या है, ऐसी जगह पे उनको निशाने इबरत बनाकर वहाँ पर या लटका दिया जाता है या बांध दिया जाता है, ताकि तमाम लोग, ना सिर्फ पाकिस्तानी, ना सिर्फ इदारों वाले, ना सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल के मुखालिफ, बल्कि पूरी दुनिया के लोग देख लें कि यहाँ पे अल्लाह और उसके रसूल का निज़ाम कायम हो चुका है। जो अल्लाह और उसके रसूल के ख़िलाफ़ खड़ा होगा उसको निशाने इबरत बना दिया जाएगा। ना सिर्फ निशाने इबरत बना दिया जाएगा बल्कि उसको सबको देखने के लिए छोड़ दिया जाएगा, ताकि आइंदा कोई ऐसी हरकत ना कर सके। तो हमने पिछली एपिसोड में आपको बताया था कि वो कौन सा डिपार्टमेंट होगा जिसको इमाम महदी मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम को दिखाया गया है कि वो कौन सा इदारा और कौन सा डिपार्टमेंट होगा जिसके ओनर्स को मारकर खंभों पर लटका दिया जाएगा। तो वो हमने आज आपको बता दिया कि वो ये बैंक्स के ओनर्स होंगे जो कासिम मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम इमाम महदी को दिखाया गया है। प्रैक्टिकली और इदारों को भी ज़रूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी, पॉलिटिशियंस को खंभों पर लटकाने की ज़रूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी, वो तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है। लेकिन बहरहाल बैंक्स के जो ऑनर्स हैं ना उनका ये ज़रूर दिखाया गया है। तो जो जो भी अपने सूदी निज़ाम को पकड़ के खड़े हुए हैं ना और उसके ऊपर डटे हुए हैं और उनको लगता है कि ये हुकूमतों को झुका लेंगे, नऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नऊज़ुबिल्लाह, अल्लाह और उसके रसूल को झुका लेंगे, तो अल्लाह और उसका रसूल अपनी बात मनवाना खूब जानते हैं। और अल्लाह की मदद से इमाम महदी भी आ चुके हैं, तो अल्लाह और उसके रसूल के सामने जो खड़ा होगा अल्लाह ताला उसको इमाम महदी के हाथों जलील और रुसवा इंशाल्लाह कर देगा। तो वो वक्त बहुत करीब है इंशाल्लाह, अब लाजिम है कि हम भी देखेंगे।